नमस्कार साथियों, सभी का वेलकम। देखो दोस्तों, बात करेंगे अपन रिको जूनियर स्टूडेंट एग्ज़ाम के बारे में। कब इसका टाइपिंग टेस्ट होगा? तो दोस्तों, टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम शेड्यूल चेंज हो गया है। देखिए, रिको जूनियर स्टूडेंट एग्ज़ाम टाइपिंग टेस्ट, ये सूची पत्र है 11/12/2021 का है। और फिर देखो, सूचित किया जाता है कि जूनियर स्टूडेंट के पद हेतु दक्षता परीक्षा का आयोजन 14/12, 15/12, 16/12 था, वो 18/12/2021 को किया जाएगा। तिथि व समय में बदलाव किया गया है। 18/12/2021 जयपुर, प्रातः 9 बजे इसका समय है। तो इसमें बदलाव किया गया है।